तो आम सहित वरिष्ठ डाक्टर हरीश चौधरी जोड़ी होती। श्रोत चौधरी, वर्तमान समय विश्व स्वास्थ्य संगठन स्कैनर रे भारत कफ सिरप रही हुए तो घटना बाबद आप जानते कि गांबिया रे भारत कफ सिरप पी 66 पिलांकर मृत्यु होती। तेज कौन कारण हो पारे कफ सिरप पीवा द्वारा पिलांकर किडनी समस्या देखा देछि? साधारणतः सिरप तैयारी बेलू मुख्यतः सुगर बा अल्कोहल मुख्य बेस हिसाब से थाए। सुगर थाए टेस्ट पाई एवं अल्कोहल थाए एब्जर्व पाई शरीर में औषधीय गुणता शीघ्र एब्जर्व हम कि तार एक मात्रा थाए। अल्कोहल मात्रा 5 ରୁ 7% पाखापाखि कफ सिरप थाए। जितेबाला अल्कोहल मात्रा 30-40% ऊर्ध्व हो निश्चित भाव ताहा शरीर पर क्षतिकारक हम। तेणु यही क्षेत्र में जो उदाहरण बर्तमान अच्छी आम पाखे गांबिया पिला मरीचंती औषधर मान गुण खराब थिला बोली आलोचना होची। निश्चित भाव में से अल्कोहल मात्रा बहुमात्रा अधिका थी जो पिलांकर शरीर में क्षति पहुंचाई। ताकू आम कड़ाकड़ी भाव में सिरप को आउ टिके जांच करने आवश्यक एवं जो सिरप से बेच रे सिरप भारत में डिस्ट्रीब्यूशन होती विभिन्न राज्य में ताकू मध्य से बेच को तुरंत बंद करने आवश्यक वर्तमान समय। श्रुत चौधरी जहाँ आप कहते सिरप जांच कर आवश्यकता रोचे किंतु आप देखु जितेबाला स्वास्थ्य संपर्कित कौन सी कथा आसूची बेसी गुरुत्व दि जाए किंतु एठारे जो अनुमान करा जाउछि बा आशंका करा जाउछि हुए तो सुगार अपेक्षा अल्कोहल मात्रा अधिक थाई पारे जहाँ फल वर्तमान परवर्ती समय पिलांक मध्य गोटे प्रतिक्रिया सृष्टि करथिला किंतु केमिति अल्कोहल मात्रा अधिक केमिति होइगला एथिप्रति केमती से माने जानि पारलेनी केमती दृष्टि देलेनी? जेकोसी औषध जेतेबेले बाजार को वितरण पाई जाए कंपनी तरफ औषधर मान गुणवत्ता को जांच करा जाए एवं तार सविशेष विवरणी सरकारी डीसीजीए को दिया जाए। ता सहित ड्रग इन्स्पेक्टर माने विभिन्न राज्य अच्छी जो माने नियमित विभिन्न औषध को रैंडमली से जांच करती तार गुण मानवता भितर भी ये कौन औषध बाहर देश को जापर विभिन्न नजर विगत मसे तले भी आप देखिए भी चली विभिन्न टेबलेट सिरप रे गुण मान खराब रोचे। तेणु आम कहीपर आमर जो जांच प्रक्रियाटा अच्छी खाद्य प्रक्रियाकरण को जो भाव में जांच आम करुचे ताठू 100 गुण अधिक औषध जांच प्रक्रिया को त्वरान्वित करने आवश्यक। जेकोसी औषध बाजार को आसूची केवल कंपनी परीक्षण में विश्वास न करी सरकारी स्तर में ताकू नियमित परीक्षण नियमित जांच करने आवश्यक आगामी दिन में। तेबे डॉक्टर चौधरी आउ गोटे कथा आपण कहिबे कि एई घटना परे जो कंपनी माने मेडिसिन प्रस्तुत करुछंती तापर एणिकी सरकारी अधिकारी माने कड़ा जांच करिवार आवश्यकता रहउची नले हुए तो गांबिया परी घटना मध्ये घटी पारे। वर्तमान सिस्टम रे हमर जो ड्रग इन्स्पेक्टर माने सब जांच करुछंती केवल सैंपल बेसिस रे जेहेतु आम पाखे औषध परीक्षण करने गुणवत्ता मान परीक्षा करने सारा भारत रे से भली सरकारी स्तर में से भली लैबोरेटरी इक्विप नहीं बा आम सबू को परीक्षा करें ना आम पाखे से व्यवस्था नहीं। तेणु सैंपल बेसिस रे किछि किछि औषध को आनी ताकू परीक्षा करुछंती ड्रग इन्स्पेक्टर माने बा ड्रग्स कंट्रोलर माने सही व्यवस्था जब आम आउ टिके स्ट्रेंथेन करदेबा आमर ड्रग टेस्टिंग लैबोरेटरी को सारा भारत में आउ टिके बढ़ेदेबा एवं जेकोसी औषध कंपनी रु बाहर बाजार को लोकंर औषध सेवन निमित्ते मैंडेटरी बाध्यतामूलक भाव में से औषधर मान गुणवत्ता सरकारी स्तर में जांच हम तापर से बाजार को आसीपर ये व्यवस्था हेले आगामी दिन में धीरे धीरे औषधर गुणवत्ता खराब आम नजर को कम होता आसपारे बोली भावुछि। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर चौधरी। आम सहित वरिष्ठ चिकित्सक हरीश चौधरी जोड़ी होते से कहते जे जेकोसी औषध बाजार को आसुची प्रथमे तापरे सरकारी अधिकारी कड़ा जांच करिवार आवश्यकता रोचे नले हुए तो गांबिया परी घटना आम देश में घटी पारे।